कोबी तली को फूल कोबी जो कौन कोबी तली को आम किपर जत्नर सहित वर्षा दिन रे आकु गच तैयार कर परिबा। या तली पकाइबा समय रे जति अतिरिक्त वर्षा होता है तेबे गच सब नष्ट हो जाए हमको क्षति घटाई थाए। तेणु आसंतु जानिबा या किपरि सुरक्षा दे पारिबा। वर्षा दिन रे तली पकाइले ताकू किपरि सुरक्षित करी रखि पारिबा ता विषय रे जानिबा। आम एगुड़ी को छारा पकईच गोटे मासर छारा है पारे ये आम सेप्टेम्बर 15 पकई बर्तमान या 20-25 दिन तली जाइए। देखो एबे लगेबार समय या बर्तमान रोपण करा जाई पारे। या किपर सुरक्षित करा जाए हमें वर्षा पानी को से तली गरा भीतर को न जावाई आपको पूरा बंद तैयारी करछु। आउ तली पटा को उच्चा करी ताको 1 इंच गभीर रे मंजी फुती या को चारा प्रस्तुत करथिलु। ये जो बहुत वर्षा ले सब ये कोबी गछ के संभाले ना तेणु से वर्षा दाउर रक्षा पाइबा हेले देखो मशारी गोड़े रखा जो द्वारा कि अतिरिक्त वर्षा हेले मध्य से वर्षा पानी मशारी ऊपर पड़ी ता तल को कम माने कम प्रेशर रे तल को गच मूल को पड़ता है जहाँ फल टमाटो गछ बा ये कोबी गछ ये चाराटी क्षति घटे ना। देखो केते सुंदर अच्छे एपरी करवा जद्वारा कि आमर क्षति हुए ना। देखो एपरी सुरक्षित करवा। चाषी भाई माने आपण को ये वीडियो निश्चित भल लगे तेणु लाइक करंतु एवं सब्सक्राइब करंतु। धन्यवाद।